And next one, with respect to C programs, we have required some ready-made functionalities or predefined functionality or predefined logics, which is frequently required in every C programs. This is frequently used to functions are, or commonly used to functions are, CLR, SCR, Printf and Scanf functions. Means, जब भी आप कोई C program write करोगे, with respect to every C program, you are using frequently some functions, CLR, SCR, Getch, Printf, Scanf, like that. Before starting C program, we want to discussing basics idea about CLR, SCR, Getch, Printf, Scanf function. We are discussing in details about same function again during console operations or console IO operations. Means, किसी भी प्रोग्राम को क्रिएट करने के रिस्पेक्ट में कुछ प्रीडिफाइंड लॉजिक्स रिक्वायर्ड होंगे, मोस्टली बार बार रिपीट होंगे. मोस्टली रिपीटेड लॉजिक्स अवेलेबल इन द फॉर्म ऑफ सम लाइब्रेरी फंक्शंस. सी लैंग्वेज के अंदर थाउजेंड नंबर ऑफ फंक्शंस एज अ प्रीडिफाइंड फंक्शंस अवेलेबल है और रेडीमेड फंक्शंस. हियर वी आर इंट्रोड्यूसिंग ओनली आउट ऑफ देम CLR, SCR, Printf, Scanf and Getch functions. What is the purpose of that ready-made functions? Here we are discussing that process like assembling any car. Suppose that if you want to assembling in any car, then car ke respect mein required kya hai, some wheels are available, some other parts like engine, some other parts like a body of soul of car, like that, some things like that. अगर आपका different means car के respect में आपका different parts available, जब भी आप कोई car assemble करोगे, car को assemble करने के respect में आप use क्या करोगे, some ready-made or already peripheral hardware parts like a wheel, engine or some other things like that. Then अगर आपका से ready-made functionality और ready-made hardware parts available हैं, then easily किसी person के लिए car assemble करना possible. First of all, with respect to assembling any car, we have required body, like some body. Next one, after that, body ke just baad then, is construction ke according different peripherals arrange karenge, like some sitting or some other formats. Sittings or some other forms. Similarly, same as, add kya karenge, some wheels, like a wheel inside car, like that. Similarly, like some wheel, like that. Then finally, अगर आप means जब भी कोई car construct करें, car assemble करें, तो car को assemble करने के इसमें most of hardware parts कैसा हुआ, ready made. Then किसी भी person के लिए car assemble करना possible. Then जो भी mechanic person हो, mechanic person है, apply क्या करें, some structure arranging for that hardware parts. Same thing से apply to developing any programs. Means programs को develop करने के cases में most of cases में use करें some ready-made functionalities like a printf, scanf, clr, scr और getch और some our own logics. By making this program क्या है? Program is nothing but program is a collection of some library functions which is managed by programmer based on requirement and our own logics. इन दोनों को इंट्रीगेट करने के बाद फाइनली इसको नेम दो गया जा प्रोग्राम्स, लाइक दैट. वी आर डिस्कसिंग सेम प्रोग्राम, व्हाट इज द यूज ऑफ CLR, Printf, CLR, SCR, Printf फंक्शन, Scanf फंक्शंस, Getch फंक्शंस, लाइक दैट. बाय थ्रू दिस एग्जांपल, बिफोर डिस्कसिंग दैट एग्जांपल, वी वांट टू डिस्कसिंग वन बाय वन व्हाट इज द वर्किंग ऑफ दैट रेडीमेड फंक्शनैलिटी और रेडीमेड प्रोग्राम्स. इन दैट केस, फर्स्ट ऑफ ऑल, सपोज दैट अगर आपको किसी भी टाइप के मैसेज डिस्प्ले कराना, मैसेजेस को डिस्प्ले कराने के लिए यूज करेंगे ऑलवेज printf functions. In C program we can display any message by using printf functions. What is the use of displaying any message, like a ATM machine? For example, if you want to withdraw some amount using this ATM machine. ATM machine ke respect mein agar koi unknown person is ATM machine mein enter karta hai, first of all inserting some card. After inserting some card, then how to get you information, like किसी भी particular situation है. जैसे आप ATM card के अंदर card machine के अंदर card insert करोगे, card swipe करने के just बाद सबसे पहले आपके पास हो गया और some text box. अब इस text box में कौन सा data store कराना, maybe password और pin number और maybe
विड्रॉल अमाउंट लाइक दैट. आपको ये पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन रिसीव किसके बेस पर होता है, बेस्ड ऑन डिस्प्लेड मैसेज लाइक दैट एंटर योर पिन. देन आप मिसेज के साथ प्रोवाइड क्या किए हैं, सम यूजर गाइडलाइंस मैसेजेस. इस टाइप के मैसेजेस को डिस्प्ले करने के लिए अगर आप सेम मैसेज सी प्रोग्राम्स के थ्रू डिस्प्ले कराओ, देन डिस्प्ले कराने के लिए यूज क्या करेंगे, प्रिंटएफ फंक्शंस. व्हाट इज द यूज ऑफ प्रिंटएफ फंक्शंस, इफ यू वांट टू डिस्प्लेइंग एनी मैसेज ऑन द मॉनिटर और स्क्रीन देन यू शुड गो फॉर प्रिंटएफ फंक्शंस. सिमिलरली अगर आपको यूजर से कोई इनपुट लेना, देन इनपुट को इनपुट प्रोवाइड करने के लिए यूज क्या करते हैं, टेक्स्ट बॉक्सेस इन द फॉर्म ऑफ एटीएम मशीन टेक्स्ट बॉक्स. बट इन सी प्रोग्राम इफ यू वांट टू टेकिंग सम इनपुट डेटा लाइक अ पिन नंबर और अमाउंट्स और लाइक एडिंग टू नंबर्स इफ यू वांट टू परफॉर्म एडिशन सब्ट्रैक्शन देन अगेन किसी भी टाइप के ऑपरेशंस को परफॉर्म करने के लिए एवरी टाइम रिक्वायर्ड क्या होगा, सम इनपुट्स. इनपुट्स नॉर्मली एटीएम मशीन के केस में इनपुट किसके फॉर्म में प्रोवाइड होता है, इन द फॉर्म ऑफ टेक्स्ट बॉक्सेस. लेकिन सी प्रोग्राम के केस में इनपुट्स यूज करें बाय यूजिंग कमांड प्रॉम्प्ट विद द हेल्प ऑफ कमांड प्रॉम्प्ट फ्रॉम कीबोर्ड कीबोर्ड डिवाइस लाइक दैट. अगर आपको कीबोर्ड से कोई भी डेटा रिक्वायर्ड है या डेटा रीड करना, तो डेटा को रीड करने के लिए यूज करेंगे ऑलवेज स्कैनएफ फंक्शन. स्कैनएफ फंक्शन इज यूज टू रीडिंग इनपुट्स फ्रॉम अ यूजर यूजिंग कीबोर्ड. नेक्स्ट वन, व्हाट इज द यूज ऑफ सीएलआर एससीआर फंक्शंस. जनरली सी प्रोग्राम्स को जब भी एग्जीक्यूट करें, सी प्रोग्राम्स के सारे आउटपुट्स और एक्टिविटीज विजिबल कहाँ होंगे, फ्रॉम और ऑन द मॉनिटर्स. ऑल एक्टिविटीज विल बी विजिबल ऑन द मॉनिटर. सपोज दैट अगर आपने फर्स्ट टाइम इस प्रोग्राम को एग्जीक्यूट किया, एग्जीक्यूट करने के बाद जस्ट डिस्प्ले किया हुआ सम मैसेज विच इज डिस्प्लेड बाई यूजिंग प्रिंटएफ फंक्शन. इफ यू वॉन्ट टू एग्जीक्यूट अगेन सेम प्रोग्राम और अनदर प्रोग्राम, इस फर्स्ट प्रोग्राम एग्जीक्यूट करने के बाद जस्ट जब सेम नेक्स्ट प्रोग्राम एग्जीक्यूट करोगे, नेक्स्ट प्रोग्राम के रिस्पेक्ट में डिस्प्ले किया होंगे सम रिजल्ट और आउटपुट. बाय डिफॉल्ट आउटपुट का डिस्प्ले होंगे जस्ट आफ्टर प्रीवियस मैसेज. इस प्रीवियस मैसेज सपोज डिस्प्ले किसके थ्रू हुआ है, बाई यूजिंग प्रोग्राम वन. नेक्स्ट टाइम मैंने कोई न्यू आउटपुट डिस्प्ले कराया, ये आउटपुट किसके थ्रू डिस्प्ले हुआ है, बाई यूजिंग प्रोग्राम टू. इस केस में मिस फर्स्ट आउटपुट या फर्स्ट रिजल्ट किसका है, जनरेटेड बाई प्रोग्राम वन, नेक्स्ट आउटपुट प्रोड्यूस्ड बाई प्रोग्राम टू. इफ यू वॉन्ट टू डिस्प्लेइंग ओनली इंडिविजुअल आउटपुट और आउटपुट ऑफ इंडिविजुअल प्रोग्राम, मीन्स एट ए टाइम किसी सिंगल प्रोग्राम का आउटपुट डिस्प्ले कराना है, देन सेकेंड प्रोग्राम के आउटपुट को डिस्प्ले करने से पहले जस्ट रिक्वायर्ड क्या हुआ, क्लियरिंग दैट मैसेज. मीन्स अगर आपके पास ऑलरेडी मॉनिटर विंडो पर किसी भी टाइप का मैसेज विजिबल है या करेंट मैसेज को क्लियर करना, तो मैसेज को क्लियर करने के लिए यूज करेंगे ऑलवेज सी एल आर एस सी आर फंक्शन. सी एल आर एस सी आर फंक्शन इज यूज टू जनरली क्लियर द स्क्रीन और आउटपुट डिवाइस मॉनिटर. मीन्स अगर आपको प्रीवियस मैसेज क्लियर करना है, प्रीवियस मैसेज क्लियर करने के रिस्पेक्ट में यूज क्या करेंगे, सी एल आर एस सी आर. देन सी एल आर एस सी आर के थ्रू स्क्रीन क्लियर करने के जस्ट बाद देन नेक्स्ट मैसेज प्रिंट कराना पॉसिबल विद द हेल्प ऑफ प्रिंट एफ फंक्शन. नेक्स्ट वन अबाउट गेट सी एच फंक्शन. वी आर डिस्कसिंग इन डिटेल्स ड्यूरिंग कंसोल्स, हियर वी आर डिस्कसिंग ओनली बेसिक्स. पर एग्जैक्ट वर्किंग की बात करें गेट सी एच फंक्शन का, जनरली एग्जैक्ट वर्किंग क्या, रीडिंग सिंगल कैरेक्टर फ्रॉम अ कीबोर्ड. इट विल रीड्स ए सिंगल कैरेक्टर फ्रॉम कीबोर्ड, बट हियर वी आर डिस्कसिंग गेट सी एच नॉट फॉर टेकिंग इनपुट्स. इट इज जनरली यूज टू होल्डिंग आउटपुट डिवाइस मॉनिटर. जैसे ही कंट्रोल एफ नाइन के थ्रू किसी भी सी प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करने बाय यूजिंग कमांड एस कंट्रोल एफ नाइन, तो कंट्रोल एफ नाइन के केस में प्रोग्राम का आउटपुट किस फॉर्म में डिस्प्ले हुआ, इन द फॉर्म ऑफ कमांड प्रॉम्प्ट ऑफ ब्लैक सी एम डी कमांड प्रॉम्प्ट. कमांड प्रॉम्प्ट आपको ओनली फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड्स के लिए विजिबल होगा. फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड मीन्स आउटपुट फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड के थ्रू डिस्प्ले होने के जस्ट बाद आपके लिए ऑब्जर्व करना पॉसिबल होगा. देन आउटपुट डिस्प्ले होने के जस्ट बाद कंट्रोल अगेन मॉनिटर पर फिर से डिस्प्ले क्या हो जाएगा, सेम सोर्स कोड मीन्स सेम प्रोग्राम. इफ यू वॉन्ट टू वॉचिंग दिस आउटपुट, देन अगर आपने इस केस में गेट सी एच फंक्शन यूज नहीं किया, देन आउटपुट को देखने मीन्स एग्जीक्यूट करने के जस्ट बाद अगर कोई भी रिजल्ट डिस्प्ले हुआ, रिजल्ट आपके लिए डायरेक्टली देखना पॉसिबल नहीं. देन रिजल्ट को डिस्प्ले कराने के लिए जनरली कमांड यूज करोगे अल्ट एफ फाइव विदाउट गेट सी एच फंक्शन. अगर आपने गेट सी एच फंक्शन यूज नहीं किया, उसके इसमें आउटपुट वॉच करने के लिए यूज क्या करेंगे, अल्ट एफ फाइव. अदरवाइज का अल्टरनेटिव क्या है, पुट गेट सी एच फंक्शन एंड ऑफ द मैसेज. एंड गेट सी एच फंक्शन का वर्किंग है होल्डिंग
आउटपुट स्क्रीन। इस गेट सेट फंक्शन जैसे ही एग्जीक्यूट हो, जब तक आप कीबोर्ड से कोई भी की प्रेस नहीं करते हो तब तक ये विंडो आपके लिए होल्ड रहेगा। देन होल्ड रहेगा इस केस में आपके लिए आउटपुट मैसेज रीड करना पॉसिबल हुआ। दिस इज द वर्किंग ऑफ गेट सी एच। लेट सी दिस एग्जाम्पल हाउ टू वर्क देम। इन दैट केस बिफोर एग्जीक्यूटिंग दिस प्रोग्राम एज वी नो एवरी रिजल्ट विल बी डिस्प्लेड ऑन द आउटपुट डिवाइस मॉनिटर। देयरफॉर वी आर क्रिएटिंग हियर आउटपुट डिवाइस मॉनिटर एंड एवरी इनपुट सीडेड बाई यूजिंग कीबोर्ड। इन दिस प्रोग्राम वी डोंट हैव एनी नीड ऑफ कीबोर्ड, वी आर रिक्वायर्ड ओनली आउटपुट डिवाइस मॉनिटर। नेक्स्ट वन, व्हेन एवर दिस प्रोग्राम गॉट एग्जीक्यूटेड, फर्स्ट ऑफ ऑल हियर वी हैव रिक्वायर्ड, वी आर यूजिंग डिफरेंट फंक्शंस लाइक अ clr scr printf get cs मल्टीपल टाइम्स। With respect to using any library functions, we must include their respective header files. All library functions are available inside some predefined header files. To use this function, we must include required header files. clrscr functions ke respect mat karein, declaration of clrscr function will be available inside conio.h. Declaration of getch function will be available inside conio.h. Declaration of printf and scanf function will be available inside stdio.h. अगर किसी भी प्रोग्राम के अंदर आप clrscr function यूज करते हैं, clrscr function के रिस्पेक्ट में conio.h header file include करना compulsory हुआ using has include directive. Same as अगर throughout program किसी भी places पर आपने printf या scanf function use किया है, printf और scanf functions के respect में always include करेंगे stdio.h. Same as for getch, getch के respect में required header file कौन सा है, conio.h. Therefore, we are using three different functions, clrscr, clrscr function and getch को use करने के respect में initially inclusion किसके लिए provide किया है, here we are providing has include directive with respect to clrscr and getch function is called as conio.h. Similarly, printf के respect में include क्या किया है, stdio.h. means किसी भी प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करने के रिस्पेक्ट में या प्रीडिफाइंड फंक्शंस को यूज करने के रिस्पेक्ट में प्रोवाइड क्या करेंगे, सम प्रीडिफाइंड हेडर फाइल्स, बिकॉज ऑल डिक्लेरेशन ऑफ एनी लाइब्रेरी फंक्शन विल बी अवेलेबल इनसाइड सम प्रीडिफाइंड हेडर फाइल्स। डिफरेंट डिफरेंट लाइब्रेरी फंक्शंस डिफरेंट डिफरेंट हेडर फाइल्स में अवेलेबल है। नेक्स्ट वन, आफ्टर दैट हेडर फाइल के जस्ट बाद जैसे इस प्रोग्राम का एग्जीक्यूशन स्टार्ट हुआ, एग्जीक्यूशन और इसके प्लेस से स्टार्ट हुआ फ्रॉम मेन फंक्शंस। फर्स्ट ऑफ ऑल मेन, मेन के केस में सबसे पहले क्या फाउंड हो रहा है इस केस में, clrscr फंक्शन। clrscr फंक्शन के रिस्पेक्ट में सपोज अगर ऑलरेडी कोई डेटा प्रिंटेड है, जैसे clrscr फंक्शन एग्जीक्यूट हुआ इसका वर्किंग क्या, क्लियर द स्क्रीन, दिस मैसेज गॉट क्लियर। नेक्स्ट वन, आफ्टर दैट printf, what is the working of printf, it will print given message on the monitor. Then monitor ke case mein currently message kya print hua hai, c, because here we are supplying character c. Next one, c ko print karne ke baad cursor available on the next position. After that getch function, jaise hi aap getch function show karoge, getch function ka execution start hua, getch ke respect mein just आपको आउटपुट डिस्प्ले होना स्टार्ट हो जाएगा। आउटपुट में प्रिंट क्या शो क्या होगा आपको एट ए टाइम सी। देन उसके बाद जैसमी सब ये आउटपुट आपके लिए विजिबल कब तक, जब तक आपने कीबोर्ड से कोई की प्रेस नहीं किया। सपोज दैट मैंने इस केस में कोई की प्रेस किया लाइक एंटर की और एनी की, नॉट ओनली एंटर की। जैसे कोई की प्रेस होगा, की प्रेस होने के रिस्पेक्ट में देन कंट्रोल कहाँ सेंड होगा, ऑन द नेक्स्ट स्टेटमेंट clrscr। व्हाट इज द वर्किंग ऑफ clrscr फंक्शन, इट विल क्लियर द स्क्रीन अगेन अगेन। मीन्स प्रीवियस केस में सी प्रिंट होने के बाद सी आपको विजुअल हुआ, जैसे इस केस में नेक्स्ट टाइम clrscr को चांस मिला, अगेन जितने भी मैसेज आप ऑलरेडी प्रिंट कर चुके बाई यूजिंग प्रीवियस कोड, ऑल मैसेज आर क्लियर्ड बाई नेक्स्ट clrscr फंक्शंस। आफ्टर दैट नेक्स्ट वन, नेक्स्ट टाइम चांस किस को मिलेगा, printf फंक्शंस, अगेन printf से न्यू मैसेज डिस्प्ले हुआ C++, कंप्लीटली न्यू मैसेज, प्रीवियस मैसेज विल बी रिप्लेस्ड बाय C++ और प्रीवियस मैसेज ऑलरेडी क्लियर्ड बाय clrscr फंक्शंस। नेक्स्ट वन, लेकिन जैसे printf एग्जीक्यूट हो, जैसे मैसेज तो प्रिंट हो जाए लेकिन आपको मैसेज विजिबल नहीं हुआ, बिकॉज विजिबल क्या हुआ, ओनली योर सोर्स कोड। नेक्स्ट वन,
जैसे ही नेक्स्ट स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हो गेट सी एच फंक्शन, देन अगेन आपको विजुअल क्या होगा, दैट मैसेज, अगेन दिस मैसेज विजुअल फॉर यू। देन इस केस में पर्टिकुलर स्क्रीन होल्ड कब तक रहेगा, जब तक कोई की प्रेस नहीं किया, अगेन वी आर एंटरिंग और प्रेसिंग सम की, जैसे ही की प्रेस करोगे देन कंट्रोल कहाँ शो होगा, कंसेंट ऑन द नेक्स्ट स्टेटमेंट, देन आपको आउटपुट डिस्प्ले होना स्टॉप हो जाएगा, देन डिस्प्ले क्या होगा नहीं, और सोर्स कोड। अगर प्रोग्राम्स को लाइन बाई लाइन स्टाइल से ट्रेस करके चेक करना, इस केस में शॉर्टकट की यूज करेंगे F7। इस F7 की के थ्रू प्रोग्राम को लाइन बाई लाइन एग्जीक्यूट करना और डिबगिंग मोड में ट्रेस करना पॉसिबल है लाइन बाई लाइन। बाय डिफॉल्ट क्या रहता है, अगर आप किसी प्रोग्राम को कंट्रोल F9 से अगर एग्जीक्यूट कर दो, कंट्रोल F9 के केसेस में एग्जीक्यूट करना तो पॉसिबल है, लेकिन कंट्रोल F9 के केस में होल प्रोग्राम एक साथ एग्जीक्यूट हुआ, देन उस केस में आपको आउटपुट क्या डिस्प्ले हुआ, फाइनल रिजल्ट्स। अगर आपको प्रोग्राम लाइन बाई लाइन ट्रेस करना है, देन उस केस में यूज करोगे एवरी टाइम F7। फर्स्ट टाइम F7 प्रेस करें देन कंट्रोल कहाँ आएगा, इन दैट प्लेस बिगिनिंग ऑफ मैन। जैसे सेकेंड टाइम F7 प्रेस करोगे देन कंट्रोल कहाँ से होगा आपको, सीला रहे। थर्ड केस में थर्ड टाइम प्रेस करें मीन्स बार बार, मीन्स एट ए टाइम, जब सिंगल F7 प्रेस करो उसके एट ए टाइम नहीं, सिंगल स्टेटमेंट प्रोसेस होगा। कंट्रोल F9 और F7 डिफरेंस क्या, दोनों ही केसेस में प्रोग्राम्स को एग्जीक्यूट करना पॉसिबल है। कंट्रोल F9 के केस में ऑल स्टेटमेंट एक साथ एग्जीक्यूट होंगे, F7 के केस में एट ए टाइम ओनली सिंगल स्टेटमेंट एग्जीक्यूट, वन स्टेटमेंट। देयरफॉर अगेन वी आर प्रेसिंग आफ्टर दैट CLRSCR, जैसे इस केस में CLRSCR एग्जीक्यूट हुआ बाय यूजिंग F7, देन अगेन क्लियर दिस मैसेज, मीन्स एवरी टाइम आउटपुट तो विजिबल हो रहा है प्रीवियसली, इन इस केस में आपको करस्पॉन्डिंग CLRSCR 3 times अप्लाई किया, इसलिए क्लियर स्क्रीन भी कितनी बार क्लियर होगा इस केस में 3 times। नेक्स्ट वन अगेन F7 प्रेस करेंगे, फिर से कंट्रोल कंसेंट हुआ था नेक्स्ट स्टेटमेंट के थ्रू डिस्प्ले किया जाएगा एनअदर मैसेज लाइक जावा लाइक दैट, देन अगेन जावा डिस्प्ले तो जाए लेकिन आपको विजिबल नहीं हुआ, देन नेक्स्ट टाइम जैसे फिर से F7 प्रेस करोगे देन कंट्रोल का सेंड हुआ था नेक्स्ट स्टेटमेंट, या कंट्रोल नेक्स्ट स्टेटमेंट में सेंड हुआ देन अगेन विजुअल क्या हुआ, आउटपुट डिवाइस मॉनिटर, मॉनिटर मीन्स आउटपुट आपको विजुअल होगा कमांड प्रॉम्प्ट के फॉर्म में। देन अगेन गेट सी एच स्क्रीन को होल्ड कब तक करेगा, जब तक कोई की प्रेस नहीं करते, जैसे आप नेक्स्ट टाइम की प्रेस करोगे देन कंट्रोल कहाँ जाएगा, आउटसाइड प्रोग्राम के बाहर आएगा, मीन्स इस केस में लास्ट स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होने मतलब क्या, प्रोग्राम का कंप्लीटली एग्जीक्यूशन परफॉर्म हो चुका और ऑल स्टेटमेंट्स एग्जीक्यूट हो चुके हैं। अगर आप ऑल स्टेटमेंट एक साथ एग्जीक्यूट कराओगे या लास्ट स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होने के बाद आपको फाइनल मैसेज क्या विजिबल होगा, ओनली जावा नॉट अ प्रीवियस मैसेज, बिकॉज प्रीवियस मैसेज ऑलरेडी क्लियर्ड बाय यूजिंग CLRSCR फंक्शन। मीन्स अगर आपको एट ए टाइम सिंगल रिजल्ट डिस्प्ले कराना, देन इस सीक्वेंस को फॉलो करके 1 by 1 रिजल्ट प्रिंट कराना पॉसिबल है। अगर आपको सारे मैसेज एक साथ डिस्प्ले कराना है, इफ यू वांट टू वॉचिंग ऑल मैसेज ऑल आउटपुट्स एट ए टाइम, तो उसके इसमें रिमूव क्या करो, रिमूव दिस स्टेटमेंट। अगर करेंट केस में बात करें, फर्स्ट टाइम स्टार्टिंग में स्क्रीन क्लियर होने के बाद जस्ट डिस्प्ले क्या हुआ इसके इसमें सी, नेक्स्ट टाइम क्या डिस्प्ले हुआ C++, नेक्स्ट टाइम क्या डिस्प्ले हुआ जावा, देन कर्सर, नेक्स्ट टाइम क्या गेट सी एच, जैसे गेट सी एच एग्जीक्यूट आपको आउटपुट विजिबल हुआ, आउटपुट के रिस्पेक्ट में जैसे ही एंटर की प्रेस करोगे देन अगेन वापस कहाँ जाओ, रिटर्न बैक टू योर सोर्स कोड, दिस इज द फाइनल रिजल्ट विद रिस्पेक्ट टू दैट कोड।